तो बच्चों ये देखो, यहाँ पर तो देखो बच्चों ट्रॉलियाँ खड़ी हैं। और देखो बच्चों ये सभी ट्रॉलियाँ कोई ट्रैक्टर पता नहीं कहाँ पर हैं। अरे वाह, देखो बच्चों कितनी ट्रॉलियाँ हैं यहाँ पर तो। यहाँ पर तो बच्चों बहुत रिच की ट्रॉलियाँ हैं। चलो काउंटिंग करते हैं। ये देखो, 1 2 3 4 5 6। अरे वाह, देखो बच्चों यहाँ पर तो 6 ट्रॉलियाँ हैं। और ये देखो बच्चों ट्रॉलियों में देखो मिट्टी भरने के लिए ये देखो यहाँ पर फावला भी रखा हुआ है। और ये देखो बच्चों इनके ट्रैक्टर तो देखो यहाँ पर खड़े हुए हैं। एक एक कर कर बच्चों यहाँ पर फावड़े से ट्रॉली में मिट्टी भरेंगे। और देखो यहाँ से एक एक कर कर अपनी अपनी ट्रॉलियों को ट्रैक्टर जोड़ कर लेकर जाएंगे। पहले बच्चों इस वाले ट्रैक्टर को आगे लेकर आएंगे। ये देखो, वाह देखो बच्चों ये वाला ट्रैक्टर आ गया है। चलो अब इस वाले ट्रैक्टर की ट्रॉली में मिट्टी भरेंगे। ये देखो इस फावड़े से यहाँ से बच्चों मिट्टी खुदाई करेंगे। अरे वाह, ये देखो, वाह देखो बच्चों यहाँ से देखो हम मिट्टी भर रहे हैं। ये देखो, वाह बहुत अच्छे। देखो बच्चों हमने देखो फावड़े से खुदाई कर कर इस ट्रॉली में मिट्टी को भर दिया। चलो अब इसको बाहर निकालेंगे और ट्रैक्टर के पीछे जोड़ देंगे। बहुत अच्छे। चलो बच्चों अब देखो यहाँ से धीरे धीरे कर कर ये वाला ट्रैक्टर जाएगा। चलो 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 चलो। अरे वाह, देखो बच्चों यहाँ से एक ट्रैक्टर चला गया। अब देखो बच्चों ये देखो यहाँ पर ये वाली ट्रॉली है। और देखो इस वाली ट्रॉली का ये देखो ये आ गया ट्रैक्टर। अरे वाह, चलो अब इसके पीछे बच्चों हम जोड़ देंगे इसकी ट्रॉली को। ये देखो, चलो अब बच्चों फावड़े की मदद से यहाँ से खुदाई करेंगे और मिट्टी को भरेंगे जल्दी जल्दी ट्रॉली में। ये देखो, वाह बहुत बढ़िया। ये देखो बच्चों कितने अच्छे से ये देखो हम खुदाई कर कर देखो मिट्टी को भर रहे हैं ट्रैक्टर की ट्रॉली में। और देखो बच्चों देखो यहाँ से ये वाला ट्रैक्टर भी जाएगा क्योंकि अब इस वाले ट्रैक्टर की ट्रॉली में भी हमने मिट्टी को भर दिया। चलो जल्दी से तुम भी जाओ, यहाँ से जाओ जाओ। अरे वाह, देखो बच्चों यहाँ से एक और ट्रैक्टर चला गया। अब देखो बच्चों यहाँ पर ये देखो ये वाली ट्रॉली। चलो इसके ट्रैक्टर को लाएंगे हम जल्दी से। ये देखो इसका ट्रैक्टर भी आ गया। वाह, चलो अब इसके पीछे जोड़ दे हैं इस ट्रॉली को। ये देखो, चलो बच्चों अब फावड़े की मदद से हम इसमें मिट्टी भरेंगे। ये देखो, वाह बहुत अच्छे। देखो बच्चों कितने अच्छे से ये देखो हम मिट्टी को भर रहे हैं ट्रैक्टर की ट्रॉली में। ये देखो, वाह बहुत बढ़िया। ये देखो बच्चों कितने अच्छे से हमने देखो मिट्टी को भर दिया ट्रैक्टर की ट्रॉली में। चलो अब देखो बच्चों ये वाला ट्रैक्टर भी जाएगा यहाँ से। चलो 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 चलो। अरे वाह, देखो बच्चों यहाँ से एक और ट्रैक्टर चला गया। अब देखो बच्चों यहाँ पर देख रहे हो ये वाली ट्रॉली। चलो इसका ट्रैक्टर लाएंगे अब फटाफट से। ये देखो ये वाला ट्रैक्टर भी आ गया है। चलो अब इसके पीछे बच्चों इसको जोड़ देंगे। बहुत बढ़िया। चलो बच्चों अब फावड़े से हम देखो धीरे धीरे खुदाई करेंगे और मिट्टी को भरेंगे ट्रॉली में। ये देखो, वाह बहुत बढ़िया। देखो बच्चों हमने तो इस वाली ट्रॉली को भी भर दिया अच्छे से। चलो अब देखो ये वाला ट्रैक्टर भी बच्चों धीरे धीरे कर कर यहाँ से जाना होगा इसको। चलो चलो तुम भी जाओ। अरे वाह, जाओ जाओ, बहुत अच्छे। देखो बच्चों यहाँ से देखो एक और ट्रैक्टर चला गया। अब देखो बच्चों यहाँ पर 2 ट्रॉलियाँ बची हुई हैं। चलो अब एक और के ट्रैक्टर को लेकर आना होगा। ये देखो ये वाला ट्रैक्टर भी आ गया बच्चों। चलो अब इसके पीछे ही बच्चों हमको फटाफट से करना होगा इसकी ट्रॉली को जोड़ेंगे पहले। ये देखो ट्रॉली को जोड़ देंगे। अब देखो बच्चों इसमें भी भरेंगे हम मिट्टी। ये देखो, वाह बहुत अच्छे। देखो बच्चों कितने अच्छे से ये देखो हम मिट्टी को भर रहे हैं ट्रैक्टर की ट्रॉली में। बहुत बढ़िया। देखो बच्चों इस वाले ट्रैक्टर की ट्रॉली में भी हमने मिट्टी को भर दिया। चलो ये वाला ट्रैक्टर भी जाना होगा इसको। चलो चलो तुम भी जाओ। अरे वाह, देखो बच्चों यहाँ से एक और ट्रैक्टर चला गया। अब देखो ये वाला ट्रैक्टर
चलो इसको भी आना होगा। चलो चलो। अरे वाह, देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर भी आ गया है। चलो अब इसके पीछे इसकी ट्रॉली को जोड़ देंगे। वाह, चलो अब इसमें भी धीरे धीरे हम मिट्टी भरेंगे। ये देखो, वाह, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों, कितने अच्छे से ये देखो हम मिट्टी को भरेंगे। वाह, देखो बच्चों, हमने तो अच्छे से देखो मिट्टी को भर दिया। चलो अब ये देखो, हम चलेंगे अब इस वाले ट्रैक्टर को लेकर। चलो चलो, तुम भी जाओ। बहुत अच्छे। तो बच्चों, बहुत मज़ा आया आज तो वीडियो में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो बाय बाय बच्चों।